मुंबई में बारिश ने मचाया हाहाकार। सिर्फ 1.5 दिन में 409 mm बरसात ने शहर को कर दिया ठप। अब तक करीब 400 लोगों को रेस्क्यू किया जा चुका है। कई इलाकों में पानी घरों तक घुस गया है। वहीं बिजली की तारों की चपेट में आकर एक व्यक्ति की दर्दनाक मौत हो गई। सड़कें डूबी हुई हैं, लोकल ट्रेनें रुकी हैं और लोगों की मुश्किलें और ज्यादा बढ़ गई हैं। क्या मुंबई ऐसी बारिश के लिए कभी तैयार हो पाएगी? आपका क्या कहना है? क्या इस बार सरकार ने सही तैयारी की थी या फिर मुंबई हर बार की तरह बारिश में डूब गई? कमेंट में अपनी राय जरूर दें और वीडियो शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।